ये गाय और इसका मुन्ना दोनों मिलकर इस पेड़ से लकड़ी को काटते हैं, लेकिन गाय का पेट अचानक से दर्द करने लगता है, जिससे गाय चिल्लाने लगती है और मुन्ना ये सब देखकर डर जाता है और रेस्क्यू टीम को फोन कर देता है। फिर रेस्क्यू टीम जल्दी से आती है और एम्बुलेंस में गाय को बैठाकर अस्पताल ले जाती है। गाय अस्पताल पहुंच जाती है, लेकिन गाय का पेट बहुत दर्द करने लगता है, जिससे डॉक्टर गाय को आईसीयू में ले जाते हैं और ऑपरेशन करने लगते हैं। गाय दर्द के मारे बहुत चिल्लाती है। फिर गाय का ऑपरेशन हो जाता है और गाय से दो प्यारे मुन्ना जन्म लेते हैं। ये क्या अभी तक आप लोगों ने इस मुन्ने के लिए सब्सक्राइब नहीं किया?